हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज शुएब भाई संगराल व्लॉग। जाकिर अहमद फजल करम शुक्र के साथ शुरू का आगाज़ करते हैं जी। आज की वीडियो का जो टॉपिक है कि मैंने गोट फार्मिंग क्यों कम कर दी है ना। आपको पता होगा कि पहले मैंने गोट फार्मिंग वगैरह करता था। इसका ये जो है बात है कि इनको थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है, ठीक है। बहुत मुनाफा बख्श है मगर मेरे पास टाइम की किल्लत है, ठीक है। टाइम मुकम्मल नहीं दे सकता, फिर ये कमज़ोर हो जाती हैं, कभी क्या तरतीब होती है, इस वजह से मैंने फिर इनको सेल कर दिया है, ठीक है। तो अब मैंने ये तो थोड़े से जानवर वगैरह रखे हुए हैं, तो इस वजह से जी तो माशाल्लाह जी। तो अब मेरा काम मैंने रखी तो हैं, मैंने साथ सेल एंड परचेजिंग का भी काम शुरू कर दिया है। ज़्यादा ये काम है तो फिर अच्छी चीज़ें को पता है सेल वगैरह हो जाती हैं, कभी थोड़ी होती हैं कभी ज़्यादा होती हैं। तो माशाल्लाह जी देख सकते हैं आप। और ये मैंने जोंदरा उगाया था तो सारा सेल कर दिए, ठीक है। इधर ही करते हैं वीडियो का एंड। अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो शेयर बकरी रखना सुन्नत है, ज़रूर रखें, ठीक है। तो मैंने अब थोड़ी सी रखी हुई है, ठीक है ना, अल्लाह के अल्लाह नेगेबान। अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। और कैमरे का रिजल्ट भी बताना है कमेंट्स में ज़रूर।